Okay, students, so in the last lecture we were doing the basic parts of the cell. Basic parts of the cell mein humne three things padhi thi, three things jo bahut hi basic hai and jo ek cell ko banati hai. They are the plasma membrane, nucleus and the cytoplasm. Then we were reading about the plasma membrane. Plasma membrane mein humne basic introduction ke bare mein padh liya tha. Basic इंट्रोडक्शन ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन में हमने क्या पढ़ा था, दैट प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज द आउटर मोस्ट कवरिंग ऑफ द सेल, इट फॉर्म्स द बाउंड्री ऑफ द सेल, इट सेपरेट्स ऑल द सेल कॉम्पोनेंट्स फ्रॉम द आउटर एनवायरमेंट एंड देन द प्रॉपर डेफिनेशन ऑफ द सेल. अब हम डील करने वाले हैं विद द टॉपिक इन डिटेल अबाउट रोल, नेचर एंड कॉम्पोजिशन ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. As you know that plasma membrane is the outermost covering of the cell. तो पहले इसके रोल के बारे में पढ़ लेते हैं. What is the role of the cell membrane or the plasma membrane? It helps in providing flexibility to the cell. Flexibility to the cell. That is, it helps in locomotion. Locomotion में जो है plasma membrane help करती है. तो locomotion का एक point, as in the case of amoeba. Also, flagella and cilia are the cell extensions of the plasma membrane only. Next thing is, it helps in transportation of various substances across the cell. सेल के अराउंड ट्रांसपोर्टेशन भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही करती है. देन वी कैन से इट प्रोवाइड्स प्रोटेक्शन टू द सेल. बिकॉज इट डज नॉट लेट द फॉरेन सब्सटेंसेस एंटर द सेल. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल लोकोमोशन में कैसे हेल्प करती है. As we can talk ki amoeba has pseudopodia and that pseudopodia is present due to flexibility of the cell membrane. Hame pata hai ki amoeba mein koi bhi cell wall nahi hoti hai jiski wajah se amoeba kya hai properly move kar pata hai. But agar hum baat kare bacterial cell membrane ki, to bhi flagella and cilia jo hain, they are the cell membrane extensions that are present in the cell. Transportation of various substances across the cell. Transportation jo hai, that takes place in two parts. Transportation across the cell दो parts में होती है, that is diffusion and osmosis. Transportation वाला आज का हमारा ये topic रहने वाला है. उससे पहले हम deal कर लेते हैं that what is composition and nature of the plasma membrane.
Okay. So, नेचर ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन में हमारे पास दो पॉइंट्स आएंगे. द फर्स्ट ऑफ ऑल इज दैट प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज सिलेक्टिवली परमीएबल. नेक्स्ट इज it is a living and flexible. composition में क्या point आएगा हमारे plasma membrane के बारे में? that plasma membrane is composed of lipoproteins. Lipids and proteins. Now ये बहुत ही ज्यादा important point है, वो आपका क्या है? That formation of plasma membrane is known as membrane biogenesis. Membrane biogenesis. The process of formation of plasma membrane. is called membrane biogenesis. So, अब हम देखते हैं. Membrane biogenesis takes place in smooth endoplasmic reticulum. Smooth endoplasmic reticulum forms the cell membrane of different cells. Basically वो क्या करता है? Cell membrane के fragments form करता है and then ultimately the cell membrane is formed. जब भी एक cell की division होती है उस time पे cell membrane का जो function होता है basically वो कौन करता है? SER, smooth endoplasmic reticulum ही complete करता है. ये हम पढ़ने वाले हैं in detail in the cell organelles जिसमें हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के टाइप्स को पढ़ेंगे. बट आप अभी के लिए मेम्ब्रेन बायोजेनेसिस की डेफिनेशन को याद कर लो, बिकॉज वी आर डीलिंग विद द टॉपिक दैट इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन. प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज बेसिकली नोन एज द सेल मेम्ब्रेन एंड सेल मेम्ब्रेन इज कंपोज्ड ऑफ लिपिड्स एंड प्रोटीन्स. सो नेचर, नेचर में हमने बात की है सिलेक्टिवली परमिएबल. सिलेक्टिवली परमिएबिलिटी होता क्या है? लिविंग का तो आपको पता चल गया एंड फ्लेक्सिबल, दैट इज फ्लेक्सिबल इन नेचर, मूवेबल है, लिविंग है क्योंकि ये ग्रोथ शो करती है, दैट्स व्हाई इट इज लिविंग एंड इसमें लिविंग एंजाइम्स प्रेजेंट है, मेटाबॉलिज्म शो करती है, इसलिए द सेल मेम्ब्रेन इज लिविंग. बट वॉट इज सिलेक्टिवली परमिएबल? ओके, पहले हम ये सिलेक्टिवली परमिएबल वाली चीज को डील करते हैं. हमारे पास नेचर ऑफ मेम्ब्रेन्स में थ्री थिंग्स आती हैं.
First is permeable membrane. Permeable membrane, impermeable membrane, semi-permeable membrane, and selectively permeable membrane. सेमीपर्मिएबल मेम्ब्रेन को सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन भी माना जाता है इन सम सर्टेन केसेस, बट फिर भी सेमीपर्मिएबल मेम्ब्रेन इज सेपरेट देन सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन. वो मैं आपको अभी एक्सप्लेन कर रही हूँ. बेसिकली आपको अगर ये देखने को मिलेगा दैट सेमीपर्मिएबल एंड सिलेक्टिवली परमिएबल इज रिटन एज द सेम थिंग, देन दैट इज ड्यू टू द रीजन. क्योंकि सिलेक्टिवली परमिएबल थोड़े से सब्सटेंसेस के बारे में आ जाता है, बट सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन को सेमीपर्मिएबल मेम्ब्रेन भी बोल सकते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल हमें वर्ड का मतलब देखना है. परमिएबल, यहां पे वर्ड है जो वी हैव द वर्ड दैट इज परमिएबल. परमिएबल मींस परमिशन. That is the word related to permission, मतलब आज्ञा. मतलब I say the students to go, I'm permitting the students to go. Some student ask me कि क्या मैं जा सकता हूँ, तो I permit the student to go. That is permeable. अब ये क्या मतलब हुआ कि मेरा घर है, ठीक है, मैं घर पे हूँ और मेरे घर में कोई भी आ जा सकता है? No. The only one जिसके बारे में मैं जानती हूँ, जिसको मैं जानती हूँ, जिसको मैं चाहती हूँ कि वो मेरे घर पे आए, सिर्फ वही बंदा मेरे घर पे आ सकता है. वैसा ही है इन द केसेस ऑफ मेम्ब्रेन्स. द मेम्ब्रेन्स दैट आर परमिएबल, दे अलाउ ऑल द सब्सटेंसेस टू पास थ्रू देम. ठीक है, जैसे कि गुरुद्वारा है, मंदिर है, या ऑल द रिलीजियस प्लेसेस, वहाँ पे कोई भी आ सकता है, कोई भी प्रे कर सकता है, कोई भी भगवान से किसी भी टाइप की विश मांग सकता है, या ऑल द पब्लिक प्लेसेस दैट आर परमिएबल टू द ऑल द काइंड ऑफ पीपल. ठीक है, उसमें कोई सिलेक्टिवनेस नहीं होती है. इम्परमिएबल मेम्ब्रेन डज नॉट अलाउ एनी काइंड ऑफ सब्सटेंस टू पास. Any kind of substance to pass. For example, पुलिस वाले जब ब्लॉक कर देते हैं किसी रोड को, तो वो क्या होता है, वो impermeable होता है, जिसमें लिखा होता है do not cross. Investigation, police, investigation of police is going on. ठीक है, that is impermeable. Does not allow any kind of, किसी भी kind of substance को, चाहे पानी है, चाहे solute है, चाहे solvent है, किसी भी चीज़ को pass करने की, आने जाने की permission नहीं है through the cell. This kind of membrane is known as impermeable membrane. Semi-permeable membrane का क्या मतलब है? Basically, semi-permeable membrane allows the solvent to pass through, but not the solute. Solvent pass कर सकता है, but solute pass नहीं कर सकता. This kind of membrane is known as the semi-permeable membrane. Semi-permeable membrane में आपको solvent and solute वाली बात याद रखनी है, याद रखनी है. Solvent, ठीक है. Selectively permeable membrane allows the selective substances to pass through them. अब हमने देखा था कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है दैट इज सिलेक्टिवली परमिएबल. Basically, it lets all the solvent
to pass through. Some kinds of solutes are also permeable. ठीक है, इसीलिए इस चीज को इसलिए बोला जाता है कि ये जो selectively permeable membrane है उसको semi permeable membrane भी माना जाता है, because solvent तो pass कर ही सकता है. With the solvent, some selective things can also pass through the membrane. Allows the selective substances to pass through. Selective substances कौन सी substances होती है? क्योंकि cell है, cell is dealing with the life, and जो living चीजें है ना related to life, जो cell की resembling things है वही क्या है, cell membrane से pass कर सकती है. That's why the cell membrane is known as the selectively permeable membrane. The definition to all the four types of membranes is very very important, क्योंकि ये चाहे आपको directly ना पूछा जाए कि what is the definition of selectively permeable, semi permeable, पूछा भी जा सकता है नहीं भी पूछा जा सकता, but the thing is that you should know, because आगे जाके आपको ये बहुत ज़्यादा times repeat होने वाला है, impermeable, semi permeable, selectively permeable, तो इसको याद रख लो. Permeable मतलब permission, impermeable मतलब जो नहीं परमिट करता, परमिएबल मतलब परमिट कर देता है सबको. सिलेक्टिवली परमिएबल सिलेक्टिवली सिलेक्ट करके परमिट करता है. एंड सेमी परमिएबल मतलब हाफ हाफ. अगर हम सॉल्यूशन की बात करें, कोई भी सब्सटेंस है वो सॉल्यूशन फॉर्म में प्रेजेंट होता है. सॉल्यूशन में क्या होता है, सपोज करो मेरे पास शुगर सॉल्यूशन है, तो पानी क्या है वो पास कर जाएगा, शुगर क्या है वो रह जाएगा. तो पानी है जो, दैट इज द सॉल्वेंट. फ्लूइड पार्ट जो है, जो खुद में किसी चीज को मिक्स होने दे देता है, दैट इज द सॉल्वेंट. एंड सॉल्यूट जो है, दैट इज द सॉलिड पार्ट, बेसिकली शुगर हो गया जैसे. ठीक है, तो दोबारा से इसको रिवाइज कर लेते हैं. परमिएबल मींस परमिशन, द मेम्ब्रेन दैट अलाउज ऑल द सब्सटेंसेस टू पास थ्रू इट, दैट इज द परमिएबल मेम्ब्रेन. इम्परमिएबल मतलब डजंट अलाउ एनी काइंड ऑफ सब्सटेंस टू पास. परमिएबल मतलब परमिशन दे दी, इम्परमिएबल मतलब किसी को भी परमिशन नहीं दी. सेमी परमिएबल मतलब हाफ जा सकता है, हाफ नहीं जा सकता. हाफ क्या है, सॉल्यूशन का जो पानी वाला पार्ट है, फ्लूइड पार्ट बेसिकली. आप सॉल्यूशन वाले चैप्टर में इसको डिटेल में पढ़ने वाले हो, केमिस्ट्री में हम पढ़ेंगे इसको, बट तब तक के लिए रफ सा आइडिया ये लगा लो दैट सॉल्वेंट क्या होता है. सॉल्वेंट वही चीज होती है बेसिकली, द वॉटर, जो किसी भी चीज को खुद में घुलने दे देता है, दैट इज द सॉल्वेंट. सॉल्वेंट क्या है, वो पास कर जाता है, लेकिन शुगर है जो वो रह जाता है. सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन को सॉल्यूशंस को फिल्टर करने के लिए भी यूज किया जा सकता है. सपोज करो मेरे पास सॉल्ट सॉल्यूशन है, शुगर सॉल्यूशन है, मैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लूंगी, एनिमल मेम्ब्रेन लूंगी, उससे क्या करूंगी, पानी को फिल्टर कर लूंगी, जो सारा सॉल्ट है वो पीछे रह जाएगा, ओनली द वॉटर विल गेट, मतलब कि पास थ्रू द मेम्ब्रेन, एंड मेरे पास प्योर वाटर आ जाएगा विदाउट एनी शुगर और सॉल्ट सॉल्यूशन. फिल्ट्रेशन का ये प्रोसेस है, बट हाँ ऑफकोर्स द टाइम विल बी वेरी मच, बिकॉज आप इमेजिन करके देखो, जो हमारी सीव होती है, एक चाय जिससे हम फिल्टर करते हैं, वो वाली सीव होती है, वो कितनी ज़्यादा ओपन होती है, एंड ये एनिमल मेम्ब्रेन के पोर्स कितने ही ज़्यादा छोटे होंगे. तो पानी भी जब यहाँ से पास करेगा, बहुत ही ज़्यादा टाइम लगा के पास करेगा. सो दिस इज़ अ टाइम टेकिंग प्रोसेस, बट इट इज़ अ मेथड ऑफ फिल्ट्रेशन. सिलेक्टिवली का मतलब सिलेक्ट करके, सेमी का मतलब हाफ, इम्परमिएबल का मतलब नो, किसी को भी परमिशन नहीं, परमिएबल का मतलब सबको परमिशन है. ओके, ये बहुत ही ईजी टॉपिक है, बट समटाइम्स स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज हो जाते हैं. क्यों हो जाते हैं, बिकॉज वो ध्यान नहीं देते हैं, इसलिए. सो इसको ध्यान देके पढ़ो, एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक एज यू कैन नो. नाउ मेथड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. बेसिकली डिफ्यूजन, हमने एक रोल पढ़ा था प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, एंड ऑफ कोर्स दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट रोल ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन,
and that role is that plasma membrane helps in transportation of substances. So transportation of substances, through the cell membrane. ट्रांसपोर्टेशन का मतलब कोई भी चीज को पास करना, ठीक है, पासिंग ऑफ द सब्सटेंसेस. सब्सटेंसेस कौन कौन से हो सकते हैं? सब्सटेंसेस हो सकते हैं सॉलिड, लिक्विड और गैसेस. सॉलिड जो है वो भी डिफ्यूजन के थ्रू पास करते हैं, लिक्विड है दे opt to the method of osmosis, and gases also pass through the process of diffusion. ठीक है, substances है वो तीन type के हो सकते हैं, either solid, either liquid or gas. ठीक है, gas है वो भी diffusion का method से pass करती है through the cell membrane. solids भी through the cell membrane diffusion के through ही pass करते हैं, and liquids क्या है, osmosis का रास्ता अपनाते हैं. so transportation across the membrane is of three types basically: facilitated diffusion, जो सॉलिड्स के लिए बेसिकली यूज होती है, दैट इज नॉट इंक्लूडेड इन आवर सिलेबस, बट फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन क्या होती है, किसी के थ्रू. सपोज करो किसी ने कहीं पे जाना है, ठीक है, किसी ने सचिन तेंदुलकर से मिलना है, किसी स्टूडेंट ने, तो वो स्टूडेंट क्या करेगा, किसी अपने नोन को जो सचिन का भी नोन हो, म्यूचुअल को क्या करेगा, म्यूचुअल को रेफर करेगा, उसको बोलेगा कि मुझे सचिन तेंदुलकर से मिलना है. तो उस म्यूचुअल फ्रेंड ने क्या किया, सचिन तेंदुलकर से उसके फैन को मिलवा दिया. दिस काइंड ऑफ डिफ्यूजन इज फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन. जब डिफ्यूजन होती है किसी के थ्रू, किसी चीज के थ्रू, किसी कोई चीज है जो डिफ्यूजन को फैसिलिटेट करती है, दैट इज द टाइप ऑफ डिफ्यूजन जिसमें सॉलिड्स बेसिकली पास कर जाते हैं थ्रू द सेल मेम्ब्रेन. दिस इज नॉट इंक्लूडेड इन आवर सिलेबस. Next type is osmosis and diffusion. तो अब हमारा टॉपिक जो रहने वाला है, that is the diffusion. What is diffusion? The movement of substances from higher concentration to lower concentration. From higher concentration to lower concentration is known as diffusion. Is known as diffusion. Diffusion से कौन कौन सी चीजें हैं जो plasma membrane से pass कर जाती हैं? They are basically all the gases. Like oxygen and carbon dioxide pass from the cell through diffusion.
The movement of substances from higher concentration to lower concentration is known as diffusion. This definition is enough, but अगर इसको आपको properly समझना है तो इसमें एक और word add करना पड़ेगा, until the equilibrium reaches. See, हमारे पास एक क्लासरूम है, उसमें मैक्सिमम 50 स्टूडेंट्स आ सकते हैं, बट आ गए कितने? 60 स्टूडेंट्स. ठीक है, तो क्या होगी? कॉन्सेंट्रेशन होगी ज्यादा. होना क्या चाहिए था कि हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ स्टूडेंट्स को मूव करना चाहिए था, बट हमारे पास क्लासरूम साइज है 50 स्टूडेंट्स का, लेकिन कितने स्टूडेंट्स आ गए? 60 स्टूडेंट्स आ गए. नाउ ओनर ने क्या डिसाइड किया कि वो एक अनदर क्लासरूम बना देगा. अब क्या है, यहां पे इन स्टूडेंट्स को आप मॉलिक्यूल्स या पार्टिकल्स लेके चल लो, गैसियस मॉलिक्यूल्स या किसी भी टाइप के मॉलिक्यूल्स आप लेके चलो, तो होगा क्या, बेसिकली यहां पे जो स्टूडेंट्स हैं 50, यहां पे बेसिकली 60 स्टूडेंट्स है अभी के लिए, और यहां पे क्या है? जीरो. तो स्टूडेंट्स मूव होना शुरू हो जाएंगे. यहां पे हो गए 10 स्टूडेंट्स. अब हम स्टूडेंट्स का जो पैसेज है वो यहां पे रिकॉर्ड करते हैं विद द हेल्प ऑफ द ब्लू मार्कर. देखो, ये थी क्लास वन इनिशियली, एंड हमने जब क्लास टू बनाई तो उसमें थे जीरो स्टूडेंट्स. क्लास वन में थे 60 स्टूडेंट्स, 50, 10, 40, 20, 30, 30. ये स्टेज है जहां पे क्या हो गया? इक्विलिब्रियम हो गया. दिस इज डिफ्यूजन. परफ्यूम है, अगरबत्ती है, या किसी भी टाइप का कुछ भी स्मेली थिंग है, फूड है, बेसिकली हॉट फूड है, वो भी क्या है? डिफ्यूज हो जाता है, जल्दी डिफ्यूज होता है, क्योंकि उसमें काइनेटिक एनर्जी ज्यादा है. वहां पे परफ्यूम, मैंने अगरबत्ती जला दी, अगरबत्ती जलाई, वहां पे क्या है? हायर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द पार्टिकल्स. पार्टिकल्स मूव करी जाएंगे तब तक जब तक क्या होगा, सारी जगह पे उसको क्या होगा? इक्विलिब्रियम नहीं मेंटेन हो जाएगा. ठीक है, ये हो गया इक्विलिब्रियम मेंटेन, कि 30 स्टूडेंट्स इस क्लास में है, 30 स्टूडेंट्स इस क्लास में है, तो इक्विलिब्रियम मेंटेन हो गया, कोई भी पैसेज नहीं होने वाली. ओके, बट जरूरी नहीं है कि इक्विलिब्रियम हमेशा मेंटेन हो. समटाइम्स क्या होता है, सेल को ऐसा लगता है कि मैं इक्विलिब्रियम मेंटेन कर लूंगा, बट ऐसा कुछ भी नहीं होता है. डिफ्यूजन इज द मूवमेंट ऑफ द सब्सटेंसेस फ्रॉम हायर कॉन्सेंट्रेशन 60 टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन अंटिल द इक्विलिब्रियम इज अटेन्ड. इट हेल्प्स इन द डिफ्यूजन ऑफ गैसेस. अब होता क्या है यहां पे, तो मैंने स्टूडेंट्स की बात की, अब हम थोड़ी लॉजिकल सी बात करते हैं, दैट इज अबाउट द ऑक्सीजन एंड द कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल्स. मेरे पास दो सेल्स हैं, ब्लू कलर्ड आर द लंग सेल्स नोन एज एल्वियोलाई. जब कोई भी सांस अंदर लेता है तो एल्वियोलाई में क्या होता है, ऑक्सीजन का अमाउंट क्या हो जाता है, बढ़ जाता है. ऑक्सीजन इज इंक्रीज्ड इन द एल्वियोलाई एंड कार्बन डाइऑक्साइड इज मोर इन द ब्लड सेल्स. यहां पे क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा है, यहां पे क्या है, ऑक्सीजन ज्यादा है. तो डिफ्यूजन कैसे होगी? कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल्स हैं वो कर जाएंगे लंग्स में पास, ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स कर जाएंगे ब्लड में पास. ब्लड फर्दर क्या करेगा, आगे वाले सेल्स को देता रहेगा, पास करता रहेगा ऑक्सीजन,
एंड ऐसे ही कार्बन डाइऑक्साइड जो है लंग्स के हर सेल में पहुंच जाएगी एंड अल्टीमेटली वी विल ब्रीद आउट द कार्बन डाइऑक्साइड एंड ब्रीद इन द ऑक्सीजन. जो हमने ऑक्सीजन ब्रीद इन की है वो सारी यूज हो जाएगी एंड जो भी कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बॉडी में एक्यूमुलेटेड थी वो क्या हो जाएगी, बाहर निकल जाएगी. इस तरीके से जो है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेस फ्रॉम सेल टू सेल टेक प्लेस. ये तो एग्जांपल थी अबाउट द एल्वियोलाई एंड द ब्लड सेल. अब आप सपोज करो कि कोई टिश्यू है, ठीक है, सपोज करो दिस इज द हार्ट टिश्यू, ठीक है, हार्ट टिश्यू के पास ब्लड आ गया, ये वो वाला ब्लड है जो ऑक्सीजन लेके आया है, तो दिस ब्लड इज ऑक्सीजन रिच. अब ये फिर से क्या करेंगे, डिफ्यूजन करेंगे, इसमें ऑक्सीजन ज्यादा है, इसमें क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा है. कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड में चली जाएगी, ऑक्सीजन क्या है, हार्ट में आ जाएगी, ठीक है. इस टाइप से ये क्या करेंगे, फिर से इनके पास ऑक्सीजन थी, इनके पास कार्बन डाइऑक्साइड आ गई, ये फिर से क्या करेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड लेके लंग्स के पास जाएंगे, लंग्स फिर से क्या करेंगी, ऑक्सीजन भर देंगी, ऐसे करके सारा साइकिल चलता रहता है. इसीलिए हमें हर मिनट ब्रीद करने की जरूरत पड़ती है एंड वी कैन नॉट स्टे, वी कैन नॉट लिव विदाउट ब्रीदिंग, बिकॉज एवरी सेकेंड जब भी किसी भी टिश्यू, कोई भी टिश्यू है, अगर हम जिंदा हैं तो हमारे सारे टिश्यू, सारे सेल्स क्या कर रहे हैं, रेस्पिरेशन कर रहे हैं, हर एक मिनट हर एक सेकेंड रेस्पिरेशन कर रहे हैं. तो हर एक मिनट हर एक सेकेंड क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रही है एंड ऑक्सीजन की हमें नीड है. इसीलिए ये रेस्पिरेशन का प्रोसेस हर टाइम चलता रहता है. सो दैट वॉज ऑल अबाउट टाइप्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. डिफ्यूजन हमने कर लिया है और ऑस्मोसिस हम कल करने वाले हैं एंड इन द नेक्स्ट लेक्चर फ्रॉम दैट वी विल डिस्कस द डिफरेंस बिटवीन ऑस्मोसिस एंड डिफ्यूजन. थैंक यू स्टूडेंट्स, दैट वॉज ऑल अबाउट एंड गो टू द PDF एंड रीड आउट द टॉपिक्स दैट आई टॉट यू टूडे. आई होप यू गॉट इट. थैंक यू.